दोस्तों आखिर भगवान परशुराम ने अपनी माता का सिर काटकर धड़ से अलग क्यों कर दिया? कहते हैं कि भगवान परशुराम के पिता ऋषि जमदग्नि ब्रह्मा जी के पोते थे, जिसके चलते वो पूरी दुनिया के सबसे महान ऋषि मुनियों में से एक थे। इसलिए उन्होंने एक बार अपने 4 पुत्रों से परीक्षा लेना चाहा कि आखिर ये लोग मेरी आज्ञा का पालन करते हैं या नहीं। इसलिए उन्होंने एक लीला रचाया जिसमें ऋषि जमदग्नि ने परशुराम की माता रेणुका को नदी से हवन के लिए जल लाने के लिए भेजा, लेकिन उनकी माता नदी में नहाते हुए एक राजा को देखकर मोहित हो गई, जिसके चलते उन्हें नदी से जल लाने में काफी देर हो गया। तब तक यज्ञ का समय भी बीत चुका था। जब ये बात ऋषि जमदग्नि को पता चला तो वो इतना ज्यादा क्रोधित हुए कि वो भगवान परशुराम का फरसा उठाया और अपने पुत्रों से कहा कि अभी और इसी वक्त इस औरत का सिर धड़ से अलग कर दो। उनके बाकी 3 पुत्रों ने ऐसा करने से तो सीधे सीधे मना कर दिया, लेकिन उनका चौथा पुत्र यानी कि भगवान परशुराम बिना किसी संकोच के सीधे अपना फरसा उठाकर अपनी माँ का ही सर धड़ से अलग कर दिया, जिसे देखकर उनके पिता बहुत ही ज्यादा खुश हुए और वरदान मांगने को कहा। तब भगवान परशुराम ने अपने पिता से कहा कि मेरी माता को वापस से जिंदा कर दो, जिसके बाद ऋषि जमदग्नि परशुराम की माता को वापस से जिंदा कर दिए। कमेंट्स में जय श्री